हेलो मिस्टर मुबारक जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए, वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर मुबारक जी प्लीज पिक अप द कॉल। आपको चाहने वाला तहे दिल से याद कर रहे हैं। आप एक बार किंतु टाइम निकाल कर फोन को रिसीव करें, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर मुबारक जी प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।